बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब के बेशतर बालाई वस्ती शुमाल मशरक़ी इलाकों में शदीद गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों का सिलसिला शुरू हो चुका है। दूसरी जानिब बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों, सिंध के साहली इलाकों समेत बलूचिस्तान के साहली इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान सुबह पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। इस दौरान मानसरा, एबटाबाद, हरीपुर, चारसदा, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के इलाकों नसीराबाद, गवादर और कराची समेत सिंध के इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। इस दौरान इस्लामाबाद, चकवाल, जालम, सरगोदा, सियालकोट, नारवाल, हाफिजाबाद, मेयावली, बकर, लैया, मंडी बहाउद्दीन, फैसलाबाद, टोबाटक सिंह, साहिवाल, शेखपुरा, बावलनगर, बावलपुर, मुल्तान, रहीमयार खान, डेरा गाजी खान डिवीज़न और पंजाब के मुख्तलिफ बालाई वस्ती और जनूबी इलाकों में कहीं गरज चमक के साथ मूसलाधार से शदीद बारिशों का इम्कान है।